हेलो दोस्तों, आज हम लोग आए हैं देखिए एक कानपुर देहात की हंटेड लोकेशन पे और हमारा ब्लॉग आज से चालू हो गया है बनाना। हमें खबर मिली कि एक हंटेड लोकेशन है कानपुर देहात की, वहाँ पर लगातार कुछ ऐसी आवाज़ें आती हैं, लगातार रिकॉर्ड होती हैं जिसको लोग महसूस करते हैं और उन्होंने बताया हमारी टीम को, और हमारी टीम अब लगातार मतलब कि वर्क कर रही है इन चीज़ों पर। दिखाइए ऊपर, दिखाइए कैमरामैन हमारी, कितना ये पुराना पेड़ है। देखिए रात में 1:30 बजे का टाइम हो रहा है, हम लोग इस हंटेड लोकेशन में आए हैं। रात के 1:30 बज रहे हैं, लेकिन अपने दर्शकों को दिखाने के लिए हम लोग इस हंटेड लोकेशन पे आए हैं कि देखिए इसमें, इस पेड़ में सूचनाएं मिली हैं कि यहाँ पर कुछ ऐसी एक्टिविटी होती है जिससे लोगों में भय व्याप्त हो, लोग यहाँ आते नहीं। दिखाइए कितने पुराने पेड़, देखो जटाएँ देखो कितनी पुरानी है दोस्तों, देख रहे हो आप लोग जटाएँ कितनी पुरानी है, ये जटाएँ हैं दोस्तों। अब हम आइए सर, आइए आप, राधे सर आइए आप आगे देखिए। हम आप लोगों को दिखा रहे हैं, ये बहुत पुराना खंडर पड़ा हुआ है जहाँ पर बताया जाता है कि यहाँ पर आप लोगों को कोई आवाज़ रिकॉर्ड करी आप लोगों ने, ऐसा लगता है कोई आवाज़ आई अभी, कोई आवाज़ नहीं ऐसी अभी आई थी। हो सकता है कि कुत्ते आसपास भौंक रहे हैं, हो सकता है ऐसी आवाज़ आई हो। ओहो बहुत गहरी, ये तो यार बहुत पुराना मंजर है। ये बहुत पुराना हंटेड लोकेशन, ये काफ़ी हंटेड लोकेशन है दोस्तों, बहुत पुराना ये आप लोगों को दिखा रहे हैं खंडर, जहाँ पर आज आप लोग ऐसी जगह पर देखेंगे नज़ारा। आगे कोशिश करते हैं और जाने की, शायद कुछ मिले। आइए सर, आइए, आ जाइए सर, आप देखते हैं कुछ, शायद कुछ हो। आइए देखते हैं इस पुराने खंडर में चल करके। फिलहाल कुछ है नहीं सर, यहाँ पे कीड़े मकोड़े हो सकते हैं सर, सांप आपका ज़्यादा खतरा है। ऐसा करिए आप नीचे उतरिए, हम लोग पेड़ का दिखाते हैं जिसमें लोगों ने बताया है कि आत्माएं रहती हैं उस पेड़ की तरफ। देखिए कुछ आवाज़ आ रही होंगी तुम्हें, जिन आवाज़ों से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कुछ ना कुछ है यहाँ पर। और ये काफ़ी पुराना दर्शकों पेड़ है, ये कम से कम कुछ नहीं तो हज़ारों साल पहले का पेड़ है, पुराना पेड़, हज़ारों साल पुराना पेड़ है। लगातार बार बार सर कुछ ना कुछ आवाज़ आ रही है, आप देख रहे हो, लगातार बार बार आवाज़ आ रही है। वो हमें मना कर रहा है, लेकिन हम मना नहीं होंगे। लेकिन हमारा अभी जो रिमोट होगा जिससे हमें असलियत पता चलेगा, वो रिमोट हम आप लोगों को यहीं। आइए सर, आइए आइए, K2 मीटर के द्वारा हम लोग चेक करते हैं कि शायद यहाँ कुछ हो, कुछ एनर्जी ऐसी हो। आइए सर, आइए, K2 मीटर के द्वारा दिखाते हैं, शायद कुछ हो। कैमरामैन थोड़ा पास आइए, दिखाइए लोगों को कि ये K2 मीटर क्या बताता है। तो देखिए सर, देखिए यहाँ ना कोई वायर है ना कुछ है, लेकिन यहाँ लगातार 3 लाइटें जल रही हैं। देखिए सर, देखिए लगातार 3 लाइटें जल रही हैं सर। इस लाइट से हम अंदाजा लगा सकते हैं कुछ ना कुछ है यहाँ पर। सर लगातार 3 लाइटें जल रही है। अभी हमने किसी को बुलाया भी नहीं सर, किसी को बुलाया नहीं, और लगातार बाहर से कुत्तों की रोने की आवाज़ें आ रही हैं। नहीं, कुत्तों की आवाज़ नहीं है ये सर, आप भूल जाइए, कुत्तों की आवाज़ ये नहीं है, ये वास्तविक में आवाज़ आ रही है। अभी मैंने किसी को नहीं बुलाया है, लेकिन लगातार आवाज़ें आ रही है। और सर पेड़ यहाँ पे एक बार दिखाइए, देखिए टहनी वो हिल रही है सर, बहुत, वो देखिए, वो देखिए टहनी हिल रही है। ऊपर कुछ ना कुछ ऐसा है नज़ारा जिसको हम देख नहीं पा रहे हैं, लेकिन पेड़ से आप अंदाजा लगा सकते हैं, कुछ समझ में आ रहा है। देखिए ये पुराना पेड़ है बहुत ज़्यादा, जैसा कि लोकेशन में हमें दिखाया गया था, लेकिन वैसा कुछ नहीं समझ में आ रहा है ज़्यादा। सर आप K2 मीटर के पास आइए, सर आप K2 मीटर के पास आइए, देखिए लगातार लाइटें जल रही सर। प्लीज़ सर देखिए, मेरे हाथ में कुछ नहीं, मेरा मोबाइल मेरा दोस्त लिए हुए है, लेकिन लगातार K2 मीटर में लाइट जल रही है। अब मैं को बुलाना चाहूँगा, देखिए लगातार ऐसा समझ में आ रहा है कि जैसा कि हमें तुम्हें बताया गया था वैसा सच है, सच लग रहा है सर, क्योंकि लाइट की पूरी भी लाइट हमें लगातार लाइट आ रही है सर, लगातार मीटर जो हमें दिखाई दे रहा है, जिसको K2 मीटर जो हमें बता रहा है कि वास्तविक में यहाँ ना कुछ है ऐसा। सर मुझे हम आप लोगों को सच दिखाएंगे। सर देखिए, पहले से कहना चाहेंगे आ जाओ थोड़ी देर के लिए, तो थोड़ा लोगों को दिखाए कि शायद कोई आत्मा हमारे सवालों का जवाब दे। आए सर, कोई है यहाँ पर जो हमारी बात सुन सकता है? यदि कोई है
तो 4 लाइटें जलाइए। यदि कोई है जो हमारी आवाज़ को सुन रहा है तो आए और 4 लाइटें जलाए। सर देखिए लगातार लाइटें लुपुर दुपुर हो रही हैं। देखिएगा लगातार 4 लाइटें दी, लगातार कोई ना कोई है यहाँ पर, कुछ ना कुछ ऐसा सच्चाई है जिसको हम दिखाएंगे पूरी तरीके से आपको। कोई है जो हमारी बात को सुन रहा है और हमारे लोगों को, दर्शकों को बताना चाह रहा है कि इस पेड़ में, पुराने पेड़ में कोई है। तो लगातार लाइटें जलाइए। हम आप पे यकीन करें, आपसे मिलने आए हैं। हाँ, जो भी है तो वो सच्चा बताए कि हम यहाँ पर हैं और हमें वो चीज आज दिखानी है, दर्शकों तक पहुँचाना है। सर देख रहे हैं आप, लगातार सर देख रहे हैं 4 लाइटें, 3 लाइटें, 4 लाइटें लगातार जली। यहाँ कोई वायर नहीं, कोई तार नहीं, ना कोई इलेक्ट्रिसिटी है। ये पुराना खंडहर पड़ा हुआ है, ये पीछे खेत है। यहाँ पर ये एक हॉन्टेड लोकेशन बताई गई, लोगों ने मुझे बताई है कि ये हॉन्टेड लोकेशन, यहाँ पर सर आप जाइए तो आपको बहुत कुछ मिलेगा। देखिए आपके सामने प्रमाण है, देखिए सर। प्रमाण आपको सच दिखा रहे हैं, जो भी दिखा रहे हैं वो सच दिखाएंगे, कुछ भी झूठ हम लोग नहीं दिखाते हैं। देखिए सर 4 लाइटें जल रही, 4 लाइटें सर। आप लोगों को दिखाई दे रहा है 4 लाइटें हमारे। और हम लोग भी इसी लाइट के माध्यम से, और सर हम आपको दिखाना चाह रहे थे, केवल इतना मकसद था कि ये पुराना पेड़ है और लोगों के अंदर दहशत है, लेकिन इतना दिखा रहे यहाँ कोई निगेटिविटी है, कोई भूत आत्मा नहीं है, केवल निगेटिविटी है। हो सकता है शांति की वजह से, हो सकता है पेड़ों की वजह से। देखिए पेड़ ऊपर दिखाइए सर, एक बार पेड़ दिखा दीजिए। एक बार पेड़ दिखाइए, कितना पुराना वृक्ष है और जिसे हम पूरी तरीके से दिखाना चाहेंगे। अपने कैमरामैन से बोलेंगे पूरा पेड़। आपसे विनम्र निवेदन है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और आप लोकेशन बताइए तो हम उस लोकेशन पर आएंगे और आपके साथियों को दिखाएंगे कि वास्तविकता में कुछ है या नहीं है, या लोग अफवाह फैला रहे हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसा मुझे नहीं दिखा जिस कारण लोग भयभीत हों। यहाँ पर सब क्लियर है, कोई कुछ भी नहीं है। लेकिन बस हल्का फुल्का कुत्ते की भौंकने की आवाज़ें आई सर। देखिए रात का समय होता है, लोग डरते हैं, ये मानते हैं पुराना पेड़ है, बहुत बरसों पुराना पेड़ है, तो कुछ ना कुछ ऐसी जिसे हम तुमको डरवाने की आवाजें आती हैं। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। हम भैया आए थे, जो हमारी टीम थी सर, उस टीम ने पूरा हम तुम लोग जाना, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं सच मिला हमें सर। लेकिन एक बार दिखा दीजिए हमारे सब्सक्राइबरों को कि लाइट लगातार जल रही है। हम कुछ बोल रहे हैं लेकिन लाइट जल रही है लगातार। हमारी लाइट जरूर बता रही है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ ऐसा सच है। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट व्लॉग। यहाँ से जाते हैं क्योंकि 2 बजे का टाइम हो गया है सर, रात्रि का 2 बज रहा है। हम लोग यहाँ पे हैं, हम लोग ऐसी लोकेशन पे हैं। तो सर हम लोग जाते हैं। और मैं कहना चाहूँगा जो यहाँ पर पेड़ हो कृपया मेरे साथ ना आए, यहीं पर रहें, कृपया मेरे साथ ना आए। आप जहाँ हैं सुरक्षित है, आपको कोई तंग नहीं करेगा। हमारा मन यहाँ तंग करने का नहीं था, आपको कोई हानि पहुँचाने का नहीं था। केवल लोगों को ये दिखाना था कि यहाँ आप हैं तो आप हैं, बस। मैंने लोगों को बताया यहाँ कुछ ऐसा है जो लोग कहते हैं, जिसके बारे में लोग यकीन करते हैं कि यहाँ कुछ है, लेकिन हमारी नज़र में ऐसा कुछ नहीं है। केवल यहाँ ठंडक की वजह से पेड़ पत्ती हिल रही है या निगेटिव एनर्जी। देखिए लगातार सर लाइटें जल रही हुई हैं। ठीक है, कुछ लाइट जलने से ठीक है सर, कुछ ना कुछ भयभीत होते हैं हम भी। ठीक है, तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, हमारे चैनल को मत भूलना।